स्पाइडरमैन भाई और कैप्टन अमेरिका, ये ऑटो रिक्शा और ये जीप को क्या हो गया है? अरे ये कौन है? ये तो हल्क और ये थॉर, इन दोनों ने मिलकर इन दो छोटे छोटे व्हीकल्स को तो तोड़ दिया है। चलो अभी तुम्हारी मदद करते हैं। देखो मदद करने के लिए कौन आया हुआ है? अरे ये क्या, ये तो चलने वाली हाथी आई हुई है और यहाँ पर कोई क्रेन आई हुई है। बहुत बढ़िया, चलो हाथी भाई तुम इस वाले हल्क को अपने ऊपर बिठाकर कहीं दूर लेकर चले जाओ। इस वाले हाथी के पीछे यहाँ तो डोरी बनी हुई है, चलो डोरी को खींच देंगे, इसके बाद इसको जाने देंगे। अरे वह बहुत सुंदर। और ये क्या क्रेन, ये तो कोई मुर्गा लेकर आया हुआ है। देखो ये क्या, अरे स्पाइडरमैन भाई ये देखो इसके ऊपर से तो चला गया। चलो पहले तुम्हारी मदद करते हैं और तुम यहाँ रुके रहो, अपने दोनों हाथ को आराम से नीचे कर लो। चलो पहले इसको सेटअप कर देते हैं और इसको सुंदर सी प्यारी सी जीप बना देंगे। इसके बाद किसको भगाना है? अरे तुमको भगाना है। चलो तुमको इस वाले क्रेन के ऊपर बिठा कर लेकर कहीं दूर जाएंगे। जाओ मुर्गे भाई, तुम इसको कहीं दूर लेकर चले जाना। बहुत सुंदर। अरे कैप्टन अमेरिका जाओ तुम स्पाइडरमैन भाई के पास में रुके रहो। चलो ऑटो रिक्शा को भी सही कर देते हैं, सीएनजी ऑटो रिक्शा। ये तो कितना सुंदर ऑटो रिक्शा है और ये वाली जीप भी बहुत सुंदर है। अरे ये क्या, यहाँ से तो कोई हाथी जा रही है। चलो इस वाले हाथी को इस वाले जीप के ऊपर बिठा कर लेकर चलेंगे। और ऊपर बिठाने के लिए ये कौन आया हुआ है? अरे वह छोटा सा हेलीकॉप्टर। चलो इस वाले हेलीकॉप्टर के सहारे से इस वाले हाथी को लेकर चलेंगे, धीरे धीरे से लेकर चलेंगे और यहाँ इस वाले जीप के ऊपर बिठा देंगे। अरे वह बहुत सुंदर। जाओ तुम धीरे धीरे से अपने घर चले जाओ। अरे हाथी भाई चलो तुमको लेकर चलेंगे, इस वाले जीप के ऊपर बिठाकर आराम आराम धीरे धीरे बहुत धीरे से लेकर चलेंगे। अरे ये क्या, तुम दोनों परेशान ना हो, आओ यहाँ हाथी को लेकर चलते हैं, इस वाले जीप के ऊपर बिठाकर चलो धीरे धीरे से। अरे ये क्या, रुको, यहाँ पर ये क्या हो रहा है? यहाँ तो 1 लिखा हुआ है, यहाँ 2 लिखा हुआ है। 1 के ऊपर कोई पंछी बैठी हुई है, इस 2 के ऊपर कोई मुर्गा बैठा हुआ है। और ये क्या, चलो सबसे पहले किसको ओपन करें? चलो सबसे पहले 1 को ओपन करें कि 2 को? यहाँ देखो टॉस बना हुआ है, अगर ए आएगा तो 1 को ओपन करेंगे, अगर ये बी आएगा तो 2 को ओपन करेंगे। चलो इसको उछालते हैं धीरे से। अरे ये तो बी आया हुआ है, इसका मतलब सबसे पहले 2 को ओपन करना है। अरे मुर्गे भाई आओ तुम यहाँ नीचे बैठो। चलो 2 को ओपन करते हैं, 2 को नीचे गिराओ और देखो इसके नीचे क्या है। अरे वाह कितनी सुंदर नई नई जीप है। चलो इस 1 नंबर के नीचे देखते हैं क्या है। अरे पंछी तुम पहले थोड़ा किनारे हो जाओ और देखो 1 नंबर के नीचे क्या है। अरे ये क्या, ओहो 1 नंबर के नीचे भी नई नई जीप और 2 नंबर के नीचे भी नई नई जीप। चलो इन दोनों को अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले इसको यहाँ से ओपन करेंगे, इस वाले पॉलीथीन को यहाँ से ओपन करेंगे और इस सुंदर सी जीप को बाहर निकालेंगे। अरे वाह ये देखो कितनी प्यारी सी सुंदर सी जीप, 1 जीप 2 जीप और ये तीसरी वाली जीप। चलो इसको भी अनबॉक्सिंग कर देते हैं, इस वाले पॉलीथीन को यहाँ से खोलेंगे और इसको भी धीरे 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 से बाहर निकाल लेंगे। अरे वाह आज तो 3 जीप हो गई, आज तो बहुत मजा आ रहा है। अरे ये क्या, 2 खरगोश, ये दोनों लोग आए हुए हैं इस वाले जीप को देखने के लिए। जाओ खरगोश 1 जीप तुम्हारी हो गई और ये बड़ा वाला खरगोश 1 जीप तुम्हारी हो गई। चलो अपने हाथी को लेकर चलते हैं। चलो हाथी भाई तुम धीरे धीरे से चलते रहो। और ये क्या, रुको रुको, ये देखो यहाँ सामने से तो कोई बस जा रही है। ये वाली बस कहाँ जा रही है? चलो इसको लेकर चलते हैं, चलो धीरे धीरे से। अरे ये क्या, रुको, यहाँ देखो सामने कोई जीप आई हुई है और ये जीप तो भुट्टे को लेकर जा रही है, लेकिन ये जीप तो इसी वाले गड्ढे में फंसी हुई है। चलो जीप को बाहर निकालते हैं। अरे ये तो बाहर नहीं निकल पा रही है, इसीलिए इसकी मदद करने के लिए कोई छोटी सी जेसीबी आई हुई है। चलो जेसीबी के पीछे वाले बकेट के सहारे इसको यहाँ रखेंगे, इसको यहाँ सेटअप कर देंगे धीरे से। चलो जेसीबी आराम से तुम इसको लेकर बाहर निकलो, धीरे धीरे से बाहर निकलो। अरे वाह और जोर लगा के बाहर निकलो। अरे वाह बहुत सुंदर बहुत सुंदर। अरे जेसीबी इसको यहाँ से सही से पकड़ो और तुम धीरे धीरे से बाहर निकालो। अरे वाह बहुत सुंदर, थैंक यू जेसीबी। जाओ तुम चली जाओ और तुम भी भुट्टे को लेकर जाओ। अरे बस अब तुम आराम से नीचे जा सकते हो, ये देखो सारे रास्ते तो खाली हो चुके हैं। चलो तुमको भी लेकर इसी में जंप करवाएंगे, इसके बाद तुम भी धीरे धीरे से बाहर निकल जाओ। अरे ये क्या, हाथी भाई तुम तो इस वाले जीप के ऊपर बैठकर जा रहे हो। चलो तुमको भी धीरे धीरे से लेकर चलेंगे। अरे ये देखो सामने बहुत बड़ा गड्ढा है, लेकिन चलो तुमको आराम से नीचे जंप करवाएंगे पानी में, इसके बाद तुमको बाहर निकाल देंगे। आज तो इस वाले हाथी की मदद हो गई। चलो अब हाथी को नीचे उतार देंगे, आराम से नीचे उतारेंगे। ओहो बड़ी हाथी छोटी हाथी। ऐसे वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।